दूसरी गन अभी फ्रेंसर दिया मेरे पास नहीं है दिया इनर पुश आउटर फेक करो नहीं तो फॉल जाएगा मैं पॉपर फेक करता हूँ पॉपर फेक है दो पॉपर पे प्लांट सिक्योर एलिमेंट दो पॉपर पाएंगे गाइस सेफ खेलो दो पॉपर पे बम प्लांटेड है 1-on-1 ये राउंड चाहिए लास्ट स्पॉटेड पॉपर अप स्लोप है अपना लोअर स्लोप देख एक पॉपर वेट करो गाइस आएगा पॉपर आएगा इधर किधर है कौन सा पुश लोअर स्लोप अभी आए होंगे सब बॉक्स लेके भाग गए सब इनर आए होंगे मरेगा होगा अरे हेवन और ये दोनों इधर ही है माय बैड मैं ना टीममेट से पिक निकालता हूं थोड़ा होल्ड करो केरलर लो गाइस मिड घुसो ट्रेन के पीछे चुप करो पिक कर रहा एक बॉब चारों इधर खेल रहे हो चारों इधर खेल रहे अबे उनके वो स्पॉट कर रहे पता को रोटेट टेक करना पड़ेगा बम्बर इनर जा मैं आउटर टेक करता हूं बाकी चलो तो अकेला बम लेके इनर जा चलो बाकी सब आउटर मिड रश कर दो गाइस मिड रश करके पब्रब भागो सिटी कनेक्टर भागो इनर जाने का गोल मारना नहीं है इनर पहुंचना है चलो इनर को लेता है रे वो चलो इनर स्पॉट इनर भागो गाइस अबे जाना सब जल्दी अरे मैं अटक गया अबे तेरे वजह से मरने वाला मैं सॉरी यार जीरो तो पहुंचा नहीं कम ऑन ना आउटर से मैं फास्ट इनर क्लियर ये साइटर आगे था इसलिए वेट कर रहा था उसका दिखाई नहीं ये बंदा कुछ ज्यादा ही चल है मरता ही नहीं है खाया है 3 गोली खाया नाइट ऑफ फेक करना पड़ेगा गाइस हार्ड लग रहे अरे एक्चुअली चल रश ट्राई के शांति से बैठो हॉल में अंदर आएगा तो उसको लेंगे फिर क्या हां बराबर है इनर हॉल्स में एक है वो आता है और आगे यार कोई नहीं था क्या मेरे साथ पुश है किधर है साइटर स्टेप्स पे ही है वेट कर रहा होगा अभी दोनों को मैं आवाज किया क्लियर होना चाहिए बम्बर नहीं हो सिटी कनेक्टर भागो डायरेक्ट सिटी कनेक्टर भागो उधर से ही आएंगे सिटी कनेक्टर भागो ओवर कनेक्टर जाना पड़ेगा अपर स्लोप प्लांट है लोअर स्लोप से दिखेगा नहीं अबे हाउस लोअर स्लोप से दिखेगा नहीं चलो ट्रेन का फ्रेंसर तो लैग कर रहे हैं भागा भागी कर
जा परन सर और टीम आता है POV फॉर्मेट टीम आता है स्प्रेड आउट होता है चलो स्प्रेड होता है अलग डबल डबल जाओ। एक मारा तो ट्रेड तो दो लोग नहीं आते, दो दो में जाते, दो दो। इनर आओ प्रेशर इनर रखो हिलते रहे प्रेशर हिलते रहे रुक जा आवाज मत कर वो साइथर पुश करेगा इनर क्लियर आ जाओ फटाफट जिधर भी हो इनर आओ इसमें आया है तो अरे यार भाई मेरे को भी नहीं दिखा वो उसको कैसे दिखा लोअर प्लांट है बोलो दूर मत जाओ इधर ही मैंने डायरेक्ट अरे अरे माँ बोल की रहा हूँ दूर मत अरे जाओ बाबा। साथ था आपके भी सर इसलिए नहीं रहा वो एक ही था ना दूसरा भी था दूसरा स्लो खेलो ये भी निकाल सकता रश ही करेगा इनर को रश करना ही पड़ेगा आ जाओ इनर क्लियर वो देख ट्रेन के नीचे अभी अपन सेम स्लो एंड पैक जिधर पैक होगा उधर बम्बर जाएगा बम्बर कमिट मत न्यूट्रल जगह पे बम फेंक जिधर पैक होगा उधर इनर एक ही बंदा होगा भाई इनर पिक लोअर स्लोप स्मोक्ड है पता नहीं साइथर इनर बॉम्बिंग ट्रेन पे ट्रेन के ऊपर है साइथर इनर में ट्रेन के ऊपर है सिटी कनेक्टर ट्रेन के ऊपर लास्ट स्पॉटेड सिटी कनेक्टर अंदर गए इनर जो था वो मर गया प्लांट अपर स्लोप प्लांट सेफ खेलो मैंने बैक स्टेप देख लिया अपना देख रहा है ठीक है अप स्लोप देख अप स्लोप पे चलो सब 15 नहीं अरे उसके लिए नहीं बोला मैं वो बोला इसलिए
अंदर लोअर स्लोप खेल खेल ले। नहीं सब आउटर चलो, सब आउटर चलो, सोलो अकेला है। ठीक, मैं एक पोजी खेलता हूँ। हाँ ठीक, सोलो इनर बाकी सब outer। हेड है ऑफ स्लोप। पहली राउंड निकालो नहीं तो ये गेम खत्म। खाली वारा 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 इधर प्लेट हुआ। इनर इनर के पास से possible किट पड़ा है, बॉम्ब जिधर प्लांट। बम के पास ही किट पड़ा है, वेट करो, मारो सब। इधर नहीं, इधर इधर प्लेट। हाँ इधर ही। सिटी स्पॉट है, सिटी स्पॉट। बॉडी के ऊपर किट है। मां क्या यार इससे एली कैसे प्लांट गोली हो रहा है? खत्म। ये प्लांट कैसे हुआ? वो घुसा था, मैं बोल रहा हूँ घुस रहा है करके। क्या करो, फोर्स करो पांच फोर्स। तो क्या फोर्स करने वाले? अरे ये नहीं यार, अली दूसरे रेस्ट करो, राउंड। अली रेस्ट डिगलर करो, पर डिगलर पर। अली रेस्ट। मैं फ्लैश कर रहा हूँ, ए वाले आउटर वाले अली रेस्ट करो, मेरे साथ आओ, मैं फ्लैश कर रहा इधर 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 साउंड एक। फ्लोर से ऊपर आया है। बम ड्रॉप। अबे ये मैंने गन फेंक दी, मिल गए। ड्रॉप किधर है? लो सिटी कनेक्टर, इनर साइड, इनर साइड। एक नंबर लो। इनर स्पॉन है, इनर घुस जा, इनर रश कर दे, इन लोग आउटर, इनर बाकी लोग आउटर, इनर रश कर दे। इनर क्लियर, सब आउटर। पत्थर में नो इलेक्ट्रिक अगर मार दो। मैंने इलेक्ट्रिक बॉक्स एक मार। नहीं है वो अपना ही है। बाकी लोग किट क्यों नहीं ले रहे? आउटर मेरा रेड है, इनर बाकी सब आउटर रेस्ट करो। नहीं बाकी आउटर वाले होल रेड है, रेस्ट करो। मेरा रेड है, रेड है घुस जा। रेड है पब्रा पुत्र रेड है। एक है और कॉल भी सर कॉल। अकेला है, ऑर्थोस अकेला है। हॉल्स में स्टेप्स पे था, नॉट इनर स्टेप्स, टी-स्पॉन स्टेप्स पे था। अबे कौन फ्लैश डाल रहा है ऊपर से? क्या टाइम पास में जो अली मैं बोल रहा हूँ मैं तुम हेल में खाया है, एक बर्स्ट खाया है मेरा। बम्बर अली क्रॉस चलो नहीं हुआ सामने है, आ। 5 नंबर क्रॉस नहीं किया उसने। रोलो डोंट पुश यार। वन ड्रॉप सिटी कनेक्टर के सामने मिड में, आउटर मिड में। सेफ खेलो 2-on-2 है, सेफ खेलो। बम ड्रॉप रेड है वो बॉम्बिंग ट्रेन अरे यार मैं अकेला इंदर खेलता हूँ, अकेला 4 लोग आउट अकेला इंदर खेलता हूँ।
अपने पास आओ बस आपके मैप को मैप करो गाइस, सारे लोग हैं, रास्ता होगा। हाथ में से छूटा, आउट रहा है, आउट रहा है। कनेक्ट ओली साइजर पॉप डॉग फुल खाया है, साइजर पॉप डॉग फुल खाया है। विनर है ना कोई? नाइस वन जोलो। ए ड्रॉप है क्या? मैंने डाला ठीक। एलिमिनेट तू ही है। मैं रोक के आया सर। लाइट ना मैं टीपे जाता हूँ। टी कनेक्टर है। और बॉम्बर ही दो लोग आए और दो लोग एली गन उठाया होगा वापस। बॉम्ब ड्रॉप, टी स्पॉन बॉम्ब ड्रॉप, जल्दी से आओ तुम। बेटा भागना। इधर मार ट्रेट फर्स्ट नाइस। एक वो लेट कर रहे हैं, थोड़ा सा रुकना पड़ेगा अपने को उधर ही। अबे इनर इन मार दिए चौथे जाके। प्लांट कर रहा था वो इधर। चलो एली या फिर आउटर आएंगे, फास्ट करेंगे। देखो मेरा लेट स्पॉन है। जोला आउटर जा, मैं ये राउंड आउटर जा, मैं इनर हूं। जोला आउटर जा। इनर क्लियर। टीवी है बॉक्टअप साइटर गया बॉक्टर है वो लोग। सिटी स्पॉन सांगा सिटी स्पॉन। जोला इनर अरे बॉक्टअप कोई ग्रेनेड डालो, साइटर के पैर में गोली लगी है। फ्री याद हो लो पैर में मतलब लगी उसके उसको गोली।
मीनो पॉप ड्रॉप पे देख, मीनो ऑल राउंड पॉप ड्रॉप देख, मैग चाहिए तो बोल। कितना था उनका स्कोर? 5, अपने को 6 चाहिए। और आपको 4 चाहिए, उनको 2 चाहिए। उनको और 3 चाहिए। तीन वाली बॉम्बर चारों वाली घुसे नहीं है। फॉल बैक होंगे। टी कनेक्टर से ये मत जाने दो। एक इनर गया, एक दो इनर गए। इधर मारो। इनर गए। एली निकलो। एली मीनो। बम ड्रॉप इनर। किधर है? लास्ट का एली स्पॉट। टैग है तो प्लीज पैनिक पूर्ण को नीड मत। टैग देखो जोलो तो सेफ है। अरे नो आया सेड स्पॉट। वाल आई नो वाला कार्ड जोलो पॉसिबल हो उतना हम लोगों को भेज। राउंड इधर ही गया, ये राउंड। पॉप ड्रॉप देखो गाइस। एक को इनर जो तीन लोग बम्बर इंक्लूडेड। एक हॉल से है, एक टीम मिड इनका हॉल से है, बम्बर एलिजा। इनर पुश कर सकते हो। ब्लॉक कर दो। मीनो है अपना लोअर स्टॉप। मीनो एक्चुअली सिटी कनेक्टर से अपस्लोप लगा और बीच में खाली देखते हैं। मीनो पुश बम्बर उतर जा। बम ड्रॉप। एक हेल इलेक्ट्रिक बॉक्स। बॉक्स डाउन। लास्ट का हेल। एली C4 फॉल किया। लास्ट का अरे हेल। अरे वो यार उधर छुपा था यार। टैग है अपन ऑफ गार्ड ही मारता है। पीछे भागा था। टी कनेक्टर देख। सेफ रोक, प्लांट करने दे, इधर ही रोक। तो एक काम कर को हाँ बस इधर, ये बराबर हाँ। है। प्लांट इनर करने दे। तो नंबर रख के खोल के बैठ ठीक है। राइट से मारता है तो ठीक। उसके पास टाइम नहीं है राइट से उतर के बाहर आने का। थोड़ी देर में नहीं है, ये देखो आ गया। दिखा कैसे? देखा भी नहीं उसने। देखा भी नहीं। ड्रॉप है क्या? कोई अंदर जाओ, मैं टीममेट पुश कर रहा हूँ। हाँ मैं मेरे पास है ड्रॉप। अरे तो उसको देना, मैं तुझे M4 देता हूँ। मेरी मैच पड़ी है। मैग है इधर, मैग है। किधर है मैग? एक के रास्ते पे। ठीक कर गए आउटर के रास्ते पे। लिया। इनर अब स्लोप जाना रेड है। मैं हूँ अपस्लोप। एक है अपस्लोप। मैं कर आजा मार। फिर एली देख रेड है। रेड है लगा अपस्लोप है। ऑर्थो से अपस्लोप ब्लॉक करते रहो उसको। छोड़ दो, इनर छोड़ दो, क्लियर। एक टॉप ड्रॉप। मैं इधर हूँ। एली आएंगे बिकॉज़ टीममेट से नहीं होता। एली रेड है मैगर है, इनर है। मीना पॉप ड्रॉप दे।
टीममेट किसी को टीममेट Bomb ड्रॉप drop. एली Three connector. ड्रॉप है Pop dog, pop dog, pop dog, pop dog, pop dog कूदा, pop dog. Pop dog में साइथर है. मैं देख रहा हूँ एली, एक एली एक पब ड्रॉप। इनर जो भी है पुश कर दो। तू? पब ड्रॉप भाई मेरे को कहीं से तो मारा और एली से नहीं मारा है। आया pop dog आया, pop dog आया. ड्रॉप नहीं देख रहा है एली में ही क्या होगा। फायदा। मेरे को दिखा भी नहीं स्मोक में, एली में ही होगा फिर ये। कहीं से तो मारा उसने, मेरे को दिखा भी नहीं वो। कवर कर। ड्रॉप में अभी भी है। हाँ अच्छा वो नहीं है। बॉम्ब ड्रॉप है, टी कनेक्टर सेफ खेलो। ड्रॉप है। सेफ खेलो सेफ। 5 नंबर गोली 5 चला नंबर, रहा 5 है भाई। Shit, city spawn, bombing train, bombing train. Bombing train बोल रहा है। सेफ खेलो, जोलो तो सेफ रहो जो भी हो। फ्लाईओवर मत तीर। अरे सोलो काय भाई मीनो जो काय हिसाब को से तुझा लगा के मीनो बैठा था टॉप। ना, वो जाने वाला। ड्रॉ हो गया रहेगा ना 5 बराबर मुंह पे आपने पकड़ा। मीनो है पब ड्रॉप है। हाँ वही तो ऊपर देख रहा है। पांच ने भर दिया मेरे को एक इनर है एक एली, संगा एली। अली एक ए हॉल है, एक ए हॉल है. बाकी सब बाकी बॉम्ब का बॉम्ब स्पॉट हुआ। ए जाएंगे वो लोग, ए जाएंगे वो लोग. किलो इधर जाओ, इधर जाओ. संगा एली में था। क्या वो इनर मैं है, मारा। एक इनर है। C4 समझा उनका गेम। ये लोग ये खेल रहे हैं, स्प्लिट खेल रहे हैं। मैं इनर ऑफ कर रहा हूँ। इनर छोड़ दो मेरे पर, बाकी आउटर हो। ए ड्रॉप दे ड्रॉप दे। टाकलाय. कुठे टाकलाय बेंच। ड्रॉप एक ऑफ पड़ी है उधर, लेना। नाही ती माझी. मीनो सिटी कनेक्टर से ही लगा। एलेट मीनो एली लगा सिटी कनेक्टर से ही लगा एली। एक टी कनेक्टर गया. टी कनेक्टर गया. डाउन है टी कनेक्टर. दो कैरेक्टर. बम्बर सिटी कनेक्ट, बम्बर टी कनेक्टर मार दे मार दे। फ्लैश डाल रहा है, वापस है टी कनेक्टर है, बम्बर टी कनेक्टर। इलेक्ट्रिक बॉक्स पांच ऑफ है अपने पास। मैं तो Last round. उठाया था. ड्रॉ हो गया. अभी ये राउंड पर है सर। ब्रेकर होता है ना, 10-10 हजार करके करते हैं घर. लास्ट राउंड था ना वो पहले, उस पर रहता ना सब ऐसा कुछ। नहीं 15 3 था ट्रेन के। वो जैसा खेल रहा है। मध्य रेड आहे. 3 था। ऐका ना सगळे नका उपकार करा, सगळे नका हे करू। ऑफ गिव प्लीज। ये ऑफ के. लाइव वो मेरे को उधर जाने को बोल रहा है. उधर जाने को. टक्के मार
के होता है रे बोल बीपैप। रहा है 10,000 ही रहता है रे, इतना नहीं, 16,000 टू मच। एक ही राउंड का खेलना है, 16,000 10,000 फर्क पड़ता है। मेरा इन स्पॉन है। 3 राउंड खेलते हैं, ऐसा कुछ रहता है ना? इधर जा। 3 राउंड थे एक्चुअली, मैंने 3 तो राउंड बंदे सिटी लिया थे, है। 3 राउंड टी थे। एली क्लियर है गाइस। इनर क्या है? मैं इधर जा रहा हूँ। सामने किसने स्मोक जो लोग भी कनेक्ट कर देख, मैं इधर जा ट्रेड है? रहा हूँ। इनर आ रहे। मैं आपसे लोग जा रहा हूँ। बाहर देखो, बाहर देखो, बाहर आउटर देखो, के जोलो आउटर रुक, जोलो आउटर बाहर देखो। फेक हो गया। इनर रीटेक कर लेंगे, कोई बात नहीं वैसे। नहीं, कोई नहीं घुसा। इतना मेरा मैटर नहीं करता ना। चलो 2 बार मैं अपस्लोप से नीचे कूद के चार्ज कर दूंगा। बाहर देखना, ये प्रेडिक्टेबल खेलेगा बराबर। अपस्लोप क्लियर है। नीचे बॉम्बिंग ट्रेन। बॉम्बिंग ट्रेन के कॉर्नर में, राइट साइड, नीचे नीचे वाली ट्रेन। साहब नीचे वाली ट्रेन, तेरे नीचे, पैर के नीचे। लैडर ट्रेन। फिर 3 राउंड ये बेस्ट ऑफ 3 रहता है सर। फ्री रहता था। इधर अली देख, अली रेडा देख, अली किधर? देख, फ्रेंसर अली देख, पॉप डॉग। फ्रेंसर अली देख, एक है। एलिया। अरे ठीक है, इलेक्ट्रिक बॉक्स डॉग। 2 लोग हैं, आप नहीं बोलने तो मर जाएगा ऐसे। एक इलेक्ट्रिक बॉक्स। अरे क्या है सर, फक यार। सिटी कनेक्टर, एक इलेक्ट्रिक बॉक्स सिटी कनेक्टर, कौन गया? एक सिटी कनेक्टर। दोनों स्पॉटेड है। वो तो स्पॉन पे ही आया। देखा उसने तेरे को देखा है, टाइम पास। ये पीछे पूछना, फ्लैश डाल रहा हूँ, उड़ा ही नहीं वो। टर्न ऑल हो गया है, आराम से खेलेगा। लास्ट राउंड है। मेरा इनर कौन है? आउटर जाओ, सब आउटर जाओ। इनर क्लियर, सब आउटर। कनेक्टर अली करेंगे वो लोग। टी कनेक्टर वाली। हाय एलिया। बम ड्रॉप। लास्ट का इलेक्ट्रिक बॉक्स। बम ड्रॉप है, पॉप ड्रॉप है। लास्ट का इलेक्ट्रिक बॉक्स। भी स्विच करो, अभी अपन 2 हैं, वो 1 है। स्विच मारा है भाई। रेड है।
पहला राउंड निकलना। अब इनर रश चार ही लोग हैं। इनर रश करो, चार ही लोग हैं। पिक करो इनर वाले को, पहले पिक करो, रश करेगा क्लियर करने के चक्कर में। लास्ट थ्री बॉल है, देरी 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 बोलो सेम अली रश कर दो, अली रश कर दो, अली रश कर दो। सेम नहीं रे, मैं अभी अली रश। मैं आगे नहीं जाता। अब लेके क्या अली में है फ्लैश है। राइट घुसो, हेल घुसो। ऊपर है अली लेफ्ट साइड। तीन लोग इधर, तीन लोग इधर। फॉल तीन लोग इधर। भाई रुक जा ना। दम्मत नाही करत हे करून अबे मत ना यार। मैं टाइप कर रहा था कंफ्यूज करने के लिए, पर हुआ ही नहीं। ऑफ देखो, ऑफ मेरे गलती से M4 बाइक। गाइस इनर एक फेक करो ना, एटलीस्ट नेड करो, एक इनर नेड करो एटलीस्ट। मैगन मत जा, मैगन बॉम्बर मत जा, कोई और जाओ। एक एली एली पुश किया उसने। एली ने एली पुश किया। पर क्या ना एली पुश हेवन है साला, सांगा हेवन है, सांगा हेवन जाओ, सिटी कनेक्ट करवा दो। आला कळला मी लगेच तुला राउंड है। सिटी कनेक्टर बॉम्बिंग ट्रेन एक। अरे मादर कम ऑन बॉयज, लास्ट भी वो जीते तो खत्म ना, फिर से ड्रॉ हुआ। ये आपको चाहिए। जो जीता हो जीत जाएगा। स्लो खेलो, एकदम स्लो खेलो, पिक करो। ये अपन को ड्रॉ करने के लिए चाहिए अभी। अपना एडवांटेज है। नहीं ड्रॉ भी है, ये जीता, जो जीता वो जीत जाएगा। ड्रॉ हो जाएगा। एक एली ट्रेन है, एक पबड्रप ट्रेन यार, देखा तो मैं इसको यार। किधर है? पबड्रप ट्रेन पे है, ऊपर है। बॉम्बे ड्रॉप पबड्रप पे है। मैं फेंक के गया था, इधर ऊपर ही है।
मैंने देखा था यार उसको, मेरे को लगा मैं मारूंगा उसको। गली जाएंगे चला जाओ। अपस्लोप मैक पे लेके से तो ऑपर है क्या? फ्रेंसर पिक कर उसको तो। रुक जा, फ्रेंसर है आगे। नीचे कूदा नीचे कूदा। नीचे कूदा, अपस्लोप से नीचे कूदा। मतलब इनर उसने बुलाया होगा, गाइस स्मोक भी आया किसी का। अभी आउटर ट्राई कर सकते, ट्राई कर सकते। अबे यार ट्रेन के ऊपर है वो, लोअर स्लोप ट्रेन पे, आउटर ट्राई कर सकते। लोअर स्लोप ट्रेन। अरे नीलो सांगतो है ना हगड़े है। बोल रहा हूँ तो इनर जा। अरे मी टाकला ना बॉम्ब. लोअर स्लोप ट्रेन ऊपर है। ऑप्शन नहीं था कुछ। नो यार, फ्री